तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं सभी। आशा करता हूँ सभी ठीक होंगे। दोस्तों आज बात करूँगा मैं एक यूज़र, मतलब मैं भी हो सकता हूँ, आप भी हो सकते हो, कोई भी हो सकता है। ठीक है। देखो एक बात बोलता हूँ मैं आपको। सॉरी मेरा वीडियो यहाँ हो रहा है। ठीक है। देखो लैपटॉप, ठीक है, आपका तो मैंने लैपटॉप देखा ही है। मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर आपके पास लैपटॉप है तो आपकी स्क्रीन साइज कितनी होगी? 12 इंच, 15 इंच, 14 इंच, लगभग यही रहेगी मैक्सिमम। ठीक है, मेरे हिसाब से। अब क्या है वो पता नहीं है। ठीक है, तो मैं बताता हूँ। देखो अपन में से बहुत लोग के पास क्या रहता है भाई, आज के डेट में सबके पास आता है लगभग। ठीक है, जो यूट्यूबर्स है या जिसके पास लैपटॉप है, और लैपटॉप वाले के पास तो भाई पक्का रहता ही है। समझ लो 100 में से 90% के पास रहता ही है कि लैपटॉप है तो वो चीज़ रहेगी। वो चीज़ क्या है कि एलईडी स्मार्ट टीवी या फिर एंड्रॉयड टीवी या फिर सिंपल टीवी, लेकिन एलईडी एलसीडी टीवी रहती है तो उसमें करता है वीजीए रहता है, और अभी जो आती है उसमें करता है एचडीएमआई रहता है। तो हम कह सकते हैं अरे यार गेम खेलने में लैपटॉप में तो फील नहीं आने वाला है कि नहीं, तो कुछ बड़ा स्क्रीन चाहिए या बड़ा कुछ चाहिए तो उसके लिए एचडीएमआई लगाओ या फिर वीजीए लगाओ। मैं आपको उसके ऊपर वीडियो दूंगा डिटेल में। ठीक है, अगले वीडियोस में कुछ दिन में आपको मैं कल भी दे सकता हूँ, तो वो मैं दूंगा आपको पूरा डिटेल, कैसे क्या करना है, क्या खर्चा बैठता है, किसी का सेटिंग है, और कैसे आप आपके लैपटॉप के छोटे से 12 इंच के स्क्रीन को आप 50 इंच या 60 इंच जितना भी आप चाहो उतना कैसे कर सकते हो, और क्या मज़ा आने वाला है। मैं आने वाली वीडियो में बताऊंगा आपको कैसे कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है। ठीक है, तो आप बने रहिए हमारे वीडियो में और देखते रहिए मैं कैसे एचडीएमआई को या फिर वीजीए को कैसे कनेक्ट करेंगे। आपको मैं वो सब चीज़ के बारे में स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा, और आपकी स्क्रीन बड़ी हो जाएगी भाई, गेम खेलने की एकदम फुल मज़ा आने वाला है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। आपको अच्छी लगी दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाली हमारी नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।